Okay, students. Hello and very good morning to all. Welcome to Career Defense School online classes. Student, in today's class, we will discuss about Scenic School Exam 2021. Okay, उसमें जो section C है, which is of English, उसको discuss करेंगे. So the very first question is of reading comprehension. So as you know that reading comprehension में first of all what we need to do is we need to read the questions. कि क्या क्वेश्चंस पूछे गए हैं, देन हम क्या है पैसेज की तरफ चलेंगे. ठीक है, सो आप ये रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन में स्टार्ट कीजिए. प्लीज रीड करना स्टार्ट कीजिए मेरे साथ क्वेश्चंस को. ठीक है, ऐसे नहीं होगा, साथ में रीड करते चलेंगे आप मेरे. करेक्ट, फर्स्ट इज व्हाट इज द मीनिंग ऑफ अंडरलाइन वर्ड प्रॉमिस हैज डिफाइड जीसस. नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है. Which of the following sentence is not true about Jesus and Prometheus? ठीक है, Prometheus के बारे में और Jesus के बारे में कौन सा जो है statement which is not true? Next is, why was Jesus angry and disappointed at humans? क्यों वो उन पे गुस्सा थे, क्यों उनसे disappointed थे? चलो, now questions को mind में रख के हम passage की तरफ चलते हैं. Start reading the passage with me, please. Okay. So from the very first, humans had trouble with the Greek gods. Most gods thought of humans as toy, but God made friend with the humans. One of those gods was Prometheus. The first people created by the god lived happily together. They thought the god were wonderful, but the children were not as grateful or as content. The children argued among themselves and sometimes even argued with the God. Jesus was very disappointed at mankind. He decided to punish mankind by driving them to a very important tool, fire. Depriving them from a very important tool, fire. Prometheus felt sorry for the human friends. For his human friends, fire was important for many things. Such as heat and cooking, Prometheus stole a lightning bolt from Jesus and gave it to mankind. That's why man discovered fire. ठीक है, okay. Jesus was furious as Prometheus had defied Jesus. ठीक है, he ordered Prometheus be chained to a rock as punishment for stealing his light bolt and for going behind his back to help the humans. Okay, to make Prometheus even more miserable, Jesus sent Storm to beat angry wave against Prometheus. ठीक है, helplessly chained to his rock, Jesus made the sun shine really brightly now and then to burn his skin. It has Hercules who finally released the helpless boar from his chains. Clear है बच्चे? मेरे साथ पढ़ा सबने ये? Good है पिता. चलिए, now let's going to discuss one by one. ठीक है, wait मन्नत इसके आंसर बताइए. Chat box is yours, as you know that. Now you are going to give me answer in the chat box. Correct. चलिए. The first is. What is the meaning of underlined word Prometheus has defied Jesus? क्या मीनिंग है बच्चे जो अंडरलाइन वर्ड है Prometheus has defied Jesus. हमें क्या है सेंटेंस को अंडरस्टैंड करना है और उसका मीनिंग बताना है कि क्या मतलब है इसका. यस, वेल डन देवांश, युक. ओके, Prometheus has disregarded the authority of Jesus. क्योंकि जीजस ने क्या बोला था कि ह्यूमंस को फायर नहीं मिलेगा और जीजस गॉड. ठीक है, तो उनकी अगर बात को टालना मतलब ये क्या हो गया, उनको क्या करना हो गया, इन शॉर्ट डिसरिस्पेक्ट करना हो गया. करेक्ट. नेक्स्ट बच्चे, नेक्स्ट इज
Which of the following statement is not true about Jesus and Prometheus? कौन से स्टेटमेंट जो है ट्रू नहीं है जीजस और प्रोमेथियस के बारे में? चलो पहले रीड करते हैं कौन कौन से स्टेटमेंट्स है. द फर्स्ट इज मोस्ट ग्रीक गॉड्स सॉ ह्यूमन एज द मींस ऑफ देयर एंटरटेनमेंट. नेक्स्ट इज प्रोमेथियस वाज चेन्ड टू अ रॉक एज ही वाज अ गॉड. और जीजस वाज एन अनफॉरगिविंग गॉड हु डिडंट लाइक टू बी डिसओबेड. और नेक्स्ट इज हरक्यूलस emerged as a savior of Prometheus. Hercules emerged as a savior of Prometheus. So, which statement is not true? Of course, Hercules को emerged उसको save करने के लिए नहीं, उसकी मुश्किलों को और बढ़ाने के लिए किया गया था. So, of course, D is the right answer. Right? Clear है बच्चे? Next, please. चलिए, why was Jesus angry and disappointed at humans? Jesus क्यों angry थे, क्यों disappointed थे humans पे? हाँ जी, option one, they kept asking him for fire. A human misused his lightning bolt. या फिर humans were quarrelsome and didn't respect the gods. A human was not intelligent enough to discover the fire. बहुत ही अंडरस्टूड है कि ह्यूमंस क्या क्वालसम झगड़ा झगड़ा करते रहते थे, रिस्पेक्ट नहीं करते थे, तो उसी गुस्से में आके उन्होंने फायर किया, उनसे छीनी थी. तो जीजस ऑफ कोर्स उन पे गुस्सा थे. राइट, नाउ फिल इन द ब्लैंक विद मोस्ट अप्रोप्रिएट ऑप्शन. सो आपको क्या है यहाँ पे, ये क्वेश्चन है बच्चे जो हम होमोफोन्स करते हैं उससे. करेक्ट, तो क्वेश्चन नंबर 39 इज व्हाट वाज, सॉरी, देयर वाज नो वन एल्स इन द रूम डैश कॉलिन, प्लीज आंसर मी. देयर वाज नो वन एल्स इन द रूम डैश कॉलिन. कॉलिन के अलावा कोई रूम में नहीं है, उसके लिए क्या होगा बेटा हमारे पास? ये एक्सेप्ट होता है एक्सेप्ट करना, ये एक्सेप्ट होता है किसी के अलावा. तो कॉलिन के अलावा और कोई रूम में नहीं है, तो हमारा बी क्या है, राइट आंसर है. राइट, नेक्स्ट इज द न्यूज इज ऑल डैश द इंटरनेट. पता है क्या इसमें ओवर क्यों लग रहा है? लेट मी टेल यू व्हाई. ऑल ओवर द इंटरनेट, कि हर जगह फैली हुई है. अगर कोई चीज फैली हुई कहे ना, तो हम ऑल ओवर लगाते हैं. राइट, नेक्स्ट इज वी स्टडीड अबाउट डैश रोमन एम्पायर इन स्कूल. यू हैव टू फिल द करेक्ट आर्टिकल. We studied about Dash Roman Empire in school. Of course, Roman Empire, एक particular हम चीज के बारे में बात कर रहे हैं, specific है, so we'll use the right definite article. Next is हमारे पास क्या है, rearrange the jumbled word. Now, question number 82, the sun you of must stay out. क्या होगा बेटा? तो हमें क्या है, सेंटेंस बनाना है, तो यू हमारा क्या है बेटा?
सब्जेक्टिव प्रोनाउन है ना, करेक्ट। तो फिर इसको तो पहले आएगा यू, उसके बाद में ऑक्सिलरी है ना, मस्ट क्या करना चाहिए, स्टे आउट किससे, ऑफ द सन, नंबर लगाने को बोला था, सारे ए ए कर रहे हो हैं, क्या कर रहे हो, आंसर की को देख के आंसर देना बंद करो भाई। तो हमारा क्या आंसर बन रहा है, बी डी ई इज द राइट आंसर, राइट। नेक्स्ट, आई इमिडिएटली सैलरी माई वॉन्ट, ठीक है, बहुत इजी है। अगेन आई सब्जेक्टिव प्रोनाउन, तो इसको नंबर वन पे रखेंगे, उसके बाद में हम बात करेंगे वर्ब की, सो आई वॉन्ट है ना, करेक्ट। और ए डी ए ई सॉरी ए ई देन, जल्दी जल्दी बताइए, वेरी गुड, आई वॉन्ट माई सैलरी इमिडिएटली इज द राइट आंसर, क्या कर रहे हैं। चलिए, वॉट इज द ऑपोजिट ऑफ मॉर्टल, मॉर्टल का ऑपोजिट एंटोनियम बताना है, जल्दी जल्दी आंसर दीजिए, बहुत इजी है, मैं आपका इसी में देख रही हूँ चैट बॉक्स में ही। वेरी गुड देवांश, ओके गुड अर्पिता, दो का आंसर सही आया, बाकी किसी ने आंसर ही नहीं दिया। मॉर्टल का ऑपोजिट होता है इमॉर्टल, ठीक है, मॉर्टल जो खत्म हो सकता है, इमॉर्टल जो नहीं हो सकता, लाइक मैन इज मॉर्टल, मैन क्या है, एक ऐसी चीज है जो खत्म हो सकती है, इंसान है ना। नाउ अ डैश ऑफ थीव्स वाज कॉट बाय द पुलिस, अब यहाँ पे कलेक्टिव नाउन फिल करना है हमने, अ डैश ऑफ थीव्स, थीव्स का क्या होता है बेटा, देखिए बैच ऑफ थीव्स क्या कर रहे हो, क्या आंसर दे रहे हो, ये पैक ऑफ थीव्स, अदरवाइज इसका बेसिकली जो करेक्ट है वो है गैंग ऑफ थीव्स, थीव्स का गैंग होता है, ठीक है। नेक्स्ट, इट हैज बिकम हिज हैबिट टू डैश डू हिज होमवर्क एंड देन कॉपी इट फ्रॉम अदर्स, कंप्लीट करना सेंटेंस को, आपको एडवर्ब मिला है ऑलवेज ऑफन फ्रीक्वेंटली नेवर, यानी कि ये कौन सा है, पहली बात तो मुझे आंसर बुक में ये दे दो चैट बॉक्स में कि ये कौन सा टाइप ऑफ एडवर्ब की ऑप्शंस है, ये सारी ये कौन से टाइप ऑफ एडवर्ब की ऑप्शंस है, आंसर नहीं चाहिए मुझे, मुझे पहले ये सिर्फ जानना है ये कौन सा टाइप ऑफ एडवर्ब की ऑप्शंस है, किसी का आंसर अभी तक आया नहीं, क्या बात, नो मन्नत रॉन्ग, बच्चे ये फ्रीक्वेंसी दिखा रहे हैं, वेल डन यास्मीन, इट्स अ फ्रीक्वेंसी, एडवर्ब ऑफ फ्रीक्वेंसी के ऑप्शन से, ठीक है, नाउ गिव मी द आंसर, सी की ऑप्शन से देख के बताया, ठीक है चलो ओके, जहां से भी ट्राई किया अच्छा किया है, ठीक है। इट हैज बिकम हिज हैबिट टू डैश डू हिज वर्क एंड देन कॉपी इट फ्रॉम अदर, सो द आंसर शुड बी, कभी नहीं करता तभी कॉपी करेगा ना, तो इट्स हैबिट टू डू हिज, इट हैज बिकम हिज हैबिट टू नेवर डू हिज वर्क, कि कभी नहीं करता फिर ही कॉपी करेगा, फ्रीक्वेंटली तो करेगा तो फिर तो कॉपी करेगा नहीं, रेगुलर तो है ना। नेक्स्ट देखो, देयर वर सेवरल डैश एट द
कॉन्फ्रेंस। अब आपको प्लूरल नाउन भरना है। आपको पता है वुमेन का प्लूरल क्या होता है? इट्स वुमेन। देयर वाज सेवरल वुमेन, राइट? है ना, वुमेन का प्लूरल वुमेन होता है। वुमेन्स, और ये तो हो ही नहीं सकता, है ना। नेक्स्ट, टू बीट अबाउट द बुशेस मीन्स, idiom, idiom का मीनिंग बताना आपने। बीट अबाउट द बुशेस, अराउंड द बुशेस का क्या मतलब होता है? बीट अराउंड द बुशेस मैंने इधर उधर की बातें करके किसी चीज को अवॉइड करना, मेन पॉइंट पे आना नहीं हो पाए, ठीक है। तो इसका मतलब होता है टू अवॉइड सेइंग समथिंग, कि इधर उधर की बातें कर रहे हो, मेन पॉइंट पे नहीं आ रहे, अवॉइड कर रहे हो किसी चीज को, ठीक है। जब वो कंफर्टेबल है तो बात को जब नहीं कह पाते और इधर उधर की बात करते हैं हम, ठीक है, एग्जैक्ट पॉइंट पे नहीं आ पाते तो हम कहते हैं इट्स अ बीट, ही इज जस्ट बीटिंग अबाउट द बुशेस, कुछ नहीं कर रहा, एग्जैक्ट बात नहीं कर रहा जो करनी चाहिए, राइट। नेक्स्ट इज माई फादर इज अ बुक वॉर्म, ही डैश बुक्स टू फिल्म एंड स्पोर्ट्स। जल्दी जल्दी आंसर दीजिए प्लीज। बुक वार्मर है तो ऑब्वियस है बुक्स को क्या करेगा, प्रेफर करेगा, है ना, है कि नहीं। और ही क्या है, थर्ड पर्सन सिंगुलर नंबर है तो फिर क्या करेगा, वर्ब के साथ क्या लगाएगा, एसईएस। तो ऑप्शन सी इज द राइट आंसर, ही प्रेफर्स बुक टू फिल्म, बुक फिल्म एंड स्पोर्ट्स। नेक्स्ट, चूज द मोस्ट अप्रोप्रिएट ऑप्शन, ओके, विच ऑफ द फॉलोइंग ऑप्शन इन द मीनिंग ऑफ द वर्ड, आपको क्या है सिनोनियम फाइंड करना है, ठीक है, एग्जॉस्टेड का। एग्जॉस्टेड का सिनोनियम क्या होगा बेटा? एग्जॉस्टेड हम किसको कहते हैं? बहुत ज्यादा गर्म को नहीं कहते, पोल्यूटेड या फ्रेश को नहीं। जब हम थक जाते हैं, इरिटेट हो जाते हैं ना, तब हम बोलते हैं एग्जॉस्टेड, वेरी टायर्ड, बहुत ज्यादा थके होना, राइट। नेक्स्ट, ओके, अ कॉन्फेक्शनियर इज अ पर्सन हु, वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन, कॉन्फेक्शनियर क्या होता है? Yes, social sweets, of course, it's C option, good. Next is, a captain dash along with the prayers, players. Jaldi jaldi karo. A captain dash along with the players. Captain singular hai na? Present tha. Captain was present along with the players, that's it. Isme kuch ho chuka hai, wo to hai hi nahi. Hai na? तो प्रेजेंट, प्रेजेंट था तो ये तो गए, वॉज प्रेजेंटिंग नहीं होता, है ना। सेंटेंस को समझने में समझ के करो, टाइप ऑफ सेंटेंस बताना है आपने। लीव योर बैग एट द गेट, आइडेंटिफाई द टाइप ऑफ सेंटेंस। जल्दी जल्दी आंसर दीजिए, बहुत इजी है ये तो, मतलब ज्यादा सोचने को जरूरत ही नहीं पड़ना चाहिए। आधे से ज्यादा बच्चे क्वेश्चन का नंबर नहीं लिख रहे, क्या मेरे को हर बार बताना पड़ेगा कि आपको क्वेश्चन के साथ आंसर देना है? Yes. क्या ये हर बार बताना पड़ता है? हाँ जी, ऑफ कोर्स, इट्स एन ऑर्डर ना, तो इम्पेरेटिव है, इंटरोगेटिव, डिक्लेरेटिव स्टेटमेंट थोड़ी है नॉर्मल कोई, है ना। ओके, नियर अ क्वार्टर द सन डैश ग्रेटर क्वांटिटी ऑफ वाटर, करेक्ट क्या है? आपने क्या करना है, वो फिल करना है। Near the quarter, the sun dash evaporate. Sun क्या करे? Evaporate करता है। ये universal truth है, तो इसको normally हम क्या है? According to third person के साथ, आपके first form के साथ SES लगा देंगे, that's it. ठीक है? It's B option. Next, choose the correct spelling. What is the correct spelling of apartment? बहुत easy है. It's C, apartment.
अपार्टमेंट नेम, ठीक है, मेंट एम ई आर, ओके, और डबल तो ये बिल्कुल नहीं आएंगे. टुडे इज द डैश डे ऑफ माय लाइफ, करेक्ट एडजेक्टिव वर्नर. कितने इजी क्वेश्चन आए हुए हैं 2021 में, है. ऑफ कोर्स द लगा सुपरलेटिव डिग्री, क्लियर है कि द लगा तो सुपरलेटिव डिग्री लगना है, क्लियर है. तो तीन तो गए, ये तो नहीं है, तो डी ऑप्शन है, सीधा सीधा पता लग रहा है. नेक्स्ट, पोएट्स आर नोन टू फ्लाई इन देयर थॉट्स, ठीक है. आपको क्या, चूज द वर्ड नियरेस्ट इन द मीनिंग टू द अंडरलाइन वर्ड. तो इसमें अंडरलाइन वर्ड तो किया ही नहीं हुआ. ला, यस. सो नेक्स्ट इज फ्लाई, फ्लाई का नियरेस्ट मीनिंग क्या होगा हमारा, सोर. चलिए, डू एज डायरेक्टेड, आपको क्या करना है, जैसा कहा गया वैसे आपको इसमें सॉल्व करना है. सो देयर इज सम डिजीज दैट आर इनहेरिटेड, वेट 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 यू, ठीक है. देयर आर सम डिजीज दैट आर इनहेरिटेड, तो काइंड ऑफ नाउन बताना है आपने, डिजीज कौन सा टाइप है. जल्दी से आंसर करो पहले इसका, नाउन का टाइप बताना है सिर्फ, सिंपल, कौन सा टाइप है ये. इट्स अ डी कॉमन नाउन, राइट. नेक्स्ट, 99, आफ्टर स्कूल यू एंड डैश मस्ट डिस्कस अ फ्यू थिंग्स, करेक्ट प्रोनाउन फिल करना है आपने. यहाँ पे ना एक आपको रूल बताना चाहती हूँ, ऐसे में जब आता है ना, तो जब आपको प्रोनाउन फिल करना आता है सेकंड, थर्ड और फर्स्ट, फर्स्ट के अंदर, तो जब अगर पहले, सबसे पहले अगर आपको बिल्कुल यहाँ पे फर्स्ट में ब्लैंक दिया होता है तो थर्ड पर्सन भरते हैं, थर्ड के बाद हम फिल करते होते हैं सेकंड पर्सन, और लास्ट में हम लगाते होते हैं फर्स्ट पर्सन, कीप इन माइंड, ठीक है. तो यू, यू क्या है, सेकंड पर्सन, तो अगर यहाँ पे प्रोनाउन फिल करना है तो ऑफकोर्स आई फर्स्ट पर्सन, ठीक है, क्लियर है. नेक्स्ट, इट्स क्वाइट वार्म डैश, क्वेश्चन टाइम, इट्स क्वाइट वार्म डैश, तो ये क्या है, पॉजिटिव है, क्वेश्चन टाइम नेगेटिव होगा, तो नेगेटिव इसमें दो है, तो ये प्रेजेंट है, तो वॉज तो लगने से रहा, तो क्या बच गया, इजंट इट, राइट, सी इज द राइट आंसर. क्लियर है बच्चे, दिस इज ऑल अबाउट सैनिक स्कूल 2021.